अस्सलाम वालेकुम साथियों, यहाँ पर मैं आपके सामने एक नई रेमेडी एक नए टोटके के साथ हाज़िर हूँ। इस रेमेडी या इस टोटके में हम बात करेंगे खांसी के मतलब कि जब खांसी शिद्दत से हो या बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम की शिकायत हो और खांसी इतनी ज़्यादा हो कि वो दमे की शिकायत महसूस होने लगे। तो इसके लिए बड़ा पुराना और आजमूदा आसान सा टोटका है। इसके इस्तेमाल से खांसी दमा नज़ला ज़ुकाम जो है वो आपको छोड़ जाएंगे। तो इसमें ना तो कोई दवाई खानी पड़ेगी बल्कि देसी इलाज एक सब्ज़ी की मदद से। तो करेले के नाम से कौन वाकिफ़ नहीं है। आपने क्या करना है कि करेले को लेना है, उसको धोने के बाद उसको बीज के समेत कट कर लें। कट करके उसको धूप पे खुश्क करें, इतना खुश्क करें कि वो बिल्कुल उसका कलर चेंज जो है हो जाए और उसमें पानी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। उसके बाद जब आपको लगे कि ये बिल्कुल खुश्क हो गया है, रंग इसका बदल गया है, तो आपने क्या करना है कि उसको ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करने के बाद उसको किसी भी जार में महफूज कर लें। घर में जिसको भी नज़ला ज़ुकाम की शिकायत है, खांसी की शिकायत है, इनमें जब भी खाना खाने लगे तो बस आपने इस पाउडर का एक चुटकी अपने सालन में डालें, या सालन जब ख़त्म होने वाला हो तो लास्ट लुकमे के लिए सालन में एक चुटकी डालें भर के, और उसके साथ जो है वो अपनी रोटी को ख़त्म कर लें, नवाले को ख़त्म करें। तो अगर आप दिन में 2 से 3 दफ़ा यानी 3 दफ़ा जब खाना खाते हैं, 3 दफ़ा एक चुटकी आप ये करेले के पाउडर की ले लेते हैं, तो आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी जितनी मर्ज़ी पुरानी खांसी है बुरी तरीके से लगी। स्पेशली बच्चे के गला इस तरह जकड़ा होता है कि खांसी करते करते साथ उनको वॉमिटिंग हो जाती है। तो ये उन सब के लिए बड़ा आजमूदा सा नुस्खा है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी इस टोटके से, इस रेमेडी से कितना फ़ायदा हुआ। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।